I woke up very late and it started to getting cold. So first thing I do is after waking up, I wear my jacket. And then next thing is I make sure that I make my bed. It is so important to do, you know, to make your bed. It's like the first thing I do when I wake up. Making bed is so important. And then after changing, I drink lots and lots of water, as this is really important to detox your body in the morning. And then I sit down and write my morning journal. It is something which I have started doing again. I paused doing this in between because due to some reason. Now I'm glad I started writing it down and started showing how grateful I am for the things that I have in my life. Later on, I go out in the patio to take some fresh air in, and then I love spending some time out there. Next thing I do is using an ice roller, and oh my god guys, you have to try this out. This is such an underrated technique which people still do not use. It also helps in reducing the puffiness, and it also helps in your blood circulation, which also helps in bringing the natural glow. So you have to try this out. Next thing we have in line is brushing the teeth. After brushing, I take shower, change my clothes, and now next in line we have my favorite time, that is a skincare time. I make sure that I spend good amount of time while I am following my skincare ritual. It is so important to take care of our skin. I also like to brush my hair, and you know, it's important for the blood circulation there as well. Now it's time for a breakfast, so I'm gonna start prepping it now. Okay, so I'm just gonna add like a pinch of, not a pinch of salt, but like salt according to your taste. And then I also like to add a little bit of like, you know, red chili or lal mirch. And then uske baad main isko acche se mix kar lungi. I know you guys would be thinking itna sara pyaaz, guys, I don't know, mujhe mera pyaaz se kuch hai, like I like onions. Kabhi kabhi I like to add you know, spinach as well. अगर spinach है, kale है घर पर, तो मैं वो भी you know, कभी कभी use कर लेती हूँ. But मेरा onion के साथ कुछ है, like अगर मैं कोई सब्ज़ी भी बना रही हूँ, so I want onions in it. मैं बिना प्याज के नहीं रह सकती. कुछ लोगों को टमाटर डालना पसंद है अपनी ऑमलेट में, मुझे नहीं पसंद. I don't like to add tomato. तो अभी अच्छे से आप देख सकते हो हम लोग का मिक्स हो गया है, आप फटाफट से इसको बना लेते हैं. So meanwhile, I'm also gonna go and, you know, add bread slices. But usually मैं white bread नहीं खाती हूँ. मैं usually खाती हूँ whole wheat वाली या whole grains वाली जो होती है. मार्केट में अवेलेबल नहीं था जब मैं लेने गई, so that's why I'm eating, you know, white bread. So our coffee is also ready, it's boiling. I don't prefer machine wala coffee usually, so I prefer aisa bana hua style ka coffee. So ab isko fatafat se cup mein nikal lete hain. So my omelette's getting ready. Meanwhile, what I'm going to be doing is I'll take out the toast and then pe thoda sa butter laga ke main rakh dungi. So I've just flipped it over. थोड़ा सा जल गया है, but it's all right. अभी इसको थोड़ी देर हम लोग और, you know, पकने देंगे थोड़ी देर के लिए. So I am not a good cook, by the way guys. This is just सीखते सीख करते करते बस मैं बनाने लग गई हूँ. तो मुझे कुछ ऐसा सच खाना बनाना नहीं आता है, just to let you know. So I'm just gonna let it cook for a while, little bit, and then मैं इसको plate में निकाल लूँगी. So मेरा omelette हो गया है, but I feel like ये थोड़ा सा जल गया है, but it's okay.
सो दिस इज़ माई ऑमलेट एंड देन दिस इज़ ब्रेड. नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डूइंग इज मैं थोड़ा सा इसमें वॉलनट भी खाती हूँ, तो मैं वो रखूँगी. सो माई ब्रेड पीसेज आर रेडी एंड देन आई एम जस्ट गोना लाइक कुछ भी आप आलमंड्स खा सकते हो, आप कैशूज ले सकते हो, आपको वॉलनट्स पसंद है वॉलनट्स ले सकते हो. मैं यूजली वॉलनट्स लेती हूँ. सो मेरे पास ना बाय द वे फूड मेजरिंग मशीन है जिसमें मैं नाप नाप के खाती हूँ, बट क्योंकि अब मैं इतने टाइम से इस चीज़ को फॉलो कर रही हूँ तो मुझे आइडिया हो गया है कि मुझे कितना यू नो प्लेट में लेना है कितना नहीं. सो आई जस्ट सी इट एंड देन आई नो कि अच्छा इतना मुझे लेना है, लाइक 5 grams, 3 grams, 7 grams. अदरवाइज लाइक इफ़ यू आर इन द बिगनिंग ऑफ कि आप अभी बिल्कुल शुरू कर रहे हो, देन आई वुड रिकमेंड कि आप फूड मशीन ले लो एंड दैट वुड बी बेटर. Alright guys, so this is how my plating looks. I have a omelette जिसमें से मैंने 3 अंडे लिए omelette में और 2 egg whites था मेरा और 1 yolk के साथ. फिर है मेरी 2 toast जिसको हल्का सा मैंने आप देख सकते हो कि थोड़ा सा you know जला तो नहीं है, but मुझे ऐसे थोड़ा crunchy खाना ना ज़्यादा पसंद है. एंड देन उसके बाद है हमारी कॉफ़ी, ऑफकोर्स ब्लैक कॉफ़ी मैं पीती हूँ, एंड देन थोड़े से वॉलनट्स. सो लेट्स गो एंड ईट नाउ. तो आज हम लोग ऑलरेडी बहुत ज़्यादा यू नो लेट हो चुके हैं ब्रेकफास्ट में. मैं तो मैं अपना आज का ब्रेकफास्ट अपनी वर्क डेस्क पे करूँगी, और क्योंकि मेरा काम शुरू हो गया है इसलिए आई डोंट वांट टू गेट लेट एंड आई विल क्विकली बिगिन अपना काम भी स्टार्ट करना और मैं अपना ब्रेकफास्ट भी अभी कर लूँगी. यूजली मेरा ब्रेकफास्ट ही होता है मैं डाइनिंग टेबल पर जाके करती हूँ, बट क्योंकि मैंने जैसे बोला मैं लेट उठी आज, तो फिर अभी फटाफट से अपना ब्रेकफास्ट कर लेते हैं. Alright you guys, so it's been I think 3 and a half hours since I had my breakfast और काम करते करते बिल्कुल पता नहीं चला. अब बाहर मौसम भी अगर आपको यहाँ से दिख रहा है तो देख सकते हो इट्स बीन लाइक थोड़ा, क्योंकि विंटर्स हैं तो बहुत जल्दी यू नो सनसेट हो जाता है और ठंड भी बढ़ रही है, तो यूजली यू नो जो धूप होती है ज़्यादा देर तक नहीं रहती है, तो शाम भी हो चुकी है और मेरा लंच फिर से थोड़ा लेट हो गया है. तो अभी माई वर्क इज़ ऑलमोस्ट डन एंड आई एम गोना गो एंड प्रिपेयर माई लंच. सो लेट्स गो एंड प्रिपेयर द लंच. Alright guys, so this is the weight you know food measuring machine which I use basically. So मैं खाना हमेशा measure करके बनाती हूँ, मेरी आदत भी है, और क्योंकि you know मेरे को calorie कितना intake करना है तो ये जो machine है मैं वो use करती हूँ अपने खाने को measure करने के लिए. So I'm just gonna take one clean bowl. उसमें कुछ भी नहीं अभी हमने डाला हुआ है. यहाँ से मैं power button on करके उसको यू नो ज़ीरो पे कर दूंगी ताकि उसका वेट काउंट नहीं हो. सबसे पहले हम बनाने वाले हैं राइस, तो मैं राइस मेजर करूंगी. नाउ द वेट टोटली डिपेंड्स अपॉन कि आपको कितना मतलब खाना है कितना नहीं, तो वो आप अपनी कैलोरी इनटेक के हिसाब से ले सकते हो. तो मुझे जितना लेना है मैं यहाँ पे भी मेजर कर दूंगी. सो आई एम जस्ट गोना स्टार्ट एडिंग द राइस. तो ये हमारे बासमती राइस हैं, मैं ब्राउन राइस नहीं खाती हूँ. तो राइस मेरा ऐड हो गया है. सेम थिंग मैं करूँगी दाल वगैरह के लिए भी. नाउ आई टेक दाल. ओके, मुझे ना दाल के नाम अभी भी नहीं पता है, आई डोंट नो ड्यू टू व्हाट रीज़न. और क्योंकि आज बहुत लेट हो गया है इस वजह से मुझे फटाफट से यू नो कुछ और मिला नहीं है और बहुत शाम हो गई है, फटाफट से लंच प्रिपेयर करना है और मैंने कोई दाल भिगोई भी नहीं थी. तो ये जो ऑरेंज वाली दाल होती है जिसको आई डोंट नो क्या बोलते हैं, मैं वो बनाऊँगी. तो उसको भी मैं सेम यू नो उतना मेजर करके बाउल में ले लेंगे. हाँ, नाउ वंस दैट इज डन, अब मैं एक और खाली कटोरी लेके अब रात का जो है कि मुझे वो प्रेप करना है. तो मैं यूजली रात में बॉयल्ड यू नो राजमा चने इस तरीके की चीज़ें खाती हूँ. आप चाहो तो दाल भी खा सकते हो, लाइक जिसमें थोड़ा प्रोटीन फाइबर हमारा ज़्यादा हो, और दाल वगैरह में यू नो आपका जैसे ये राजमा वगैरह होता है बॉयल रहता है उसमें प्रोटीन भी काफ़ी रहता है, चने रहते हैं उसमें प्रोटीन काफ़ी रहता है. तो मैं ये वाले राजमा यूज़ करूँगी. आई थिंक बहुत डिफरेंट टाइप के होते हैं, जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो थोड़े इस तरीके के हैं. आई डोंट नो, एक पिंक कलर के भी आते हैं, ये भी हैं, मुझे नहीं पता कि दोनों में डिफरेंस क्या है ज़्यादा. आई एम जस्ट गोना यूज़ दीज. अब मैं इसको इसको से हटा दूँगी और ये मेरी तीनों चीज़ें हैं जो मैं
अभी दो कुक करने वाली हूँ, और जो राजमा है वो मैं रात के लिए छोड़ने वाली हूँ, जैसे कि मैंने बोला बॉईल करूँगी, तो दाल और राइस मैं अभी बना रही हूँ। इन दोनों को हम साइड में रखते हैं, विल ब्रिंग द राजमा इन, और उसमें मैं पानी डाल दूँगी ताकि मतलब थोड़ा सा सोक इन कर दूँगी राजमा को, ताकि यू नो हम लोग का जो राजमा है जब मैं बनाऊँ तो जल्दी से कुकअप हो जाए और मुझे ज़्यादा उसको बॉईल करने की ज़रूरत ना पड़े। तो इस वजह से मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया, आपको कोई मेजर नहीं करना है। राइस एंड आवर दाल, मैं इसको अच्छे से धो लूँगी एंड देन लेट्स स्टार्ट कुकिंग। मैंने अभी फ्रिज खोला यू नो टमाटर निकालने के लिए, क्योंकि मुझे दाल में तड़का लगाना है। एंड देन आई नोटिस कि मेरी फ्रिज में ऑलरेडी राइस पड़ा हुआ है, विच मेक्स माई वर्क ईजी, तो मुझे राइस बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैं जितना खाती हूँ उतना मेजर करके अब मैं राइस निकाल लूँगी, सो दिस डेफिनेटली सेव्स माई टाइम। तो इस वजह से अब हमारे पास खाली बचता है दाल बनाने का काम, तो फिर फटाफट से दाल कुक कर लेते हैं। ओके, नाउ व्हाट आई एम गोना बी डूइंग इज आई क्विकली चॉप ऑल दिस ऑफ, तो जितना भी क्वांटिटी है उसके हिसाब से यू कैन चॉप ऑफ यू नो। तो मैं उतना प्याज और टमाटर लेती हूँ। सो एवरीथिंग हैज़ बीन चॉप्ड ऑफ नाइसली, नाउ आई एम गोना क्विकली गो एंड फटाफट से दाल बनाते हैं हम लोग। सब कुछ अच्छे से फाइनली, बहुत फाइनली तो नहीं बट मैंने काट दिया है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आई मेक माई फूड इन अ बटर, आप घी भी यूज़ कर सकते हो, आप कोई और तेल भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं बटर में अपना खाना हमेशा यूजली बनाती हूँ। दैट्स इट, जस्ट गोना क्विकली यू नो ऐड सम क्यूमिन सीड्स, एड लिटल बिट ऑफ हींग विच इज़ गुड फॉर योर गट बेसिकली टू डाइजेस्ट योर फूड एंड ऑल दैट स्टाफ। And then I am just gonna, like once this heats up, I'm gonna add all this and then I'm gonna just prepare the tadka. Now as you guys can see, tadka is nicely done. So I'm just gonna add my dal into it. Now you can add the spices according to your, you know, taste and all that stuff. mujhe mild hi rakhna pasand hai and then I like to make my dal thoda zyada watery. द रीज़न बिहाइंड दैट इज़ क्योंकि मेरा दाल का क्वान्टिटी ऑलरेडी बहुत लो है, तो इस वजह से मैं उसको वाटरी रखती हूँ ताकि ये खाने में ज़्यादा मेरे पास क्वान्टिटी हो। ओके, नाउ वी गोना क्लोज द लिड एंड जस्ट वेट फॉर लाइक कपल ऑफ विसल्स एंड देन द दाल इज रेडी। सो इन बिटवीन लंच व्हाट आई डू इज, खाने से पहले आई हैव स्टार्टेड टेकिंग प्रोटीन पाउडर। यूजली लोग वर्कआउट के बाद लेते हैं, पहले भी लेते हैं, बट मैंने पहले लेना शुरू कर दिया बिकॉज आई स्टार्टेड टेकिंग व्हाट इज़ इट कॉल्ड क्रिएटिन, और क्रिएटिन से क्या होता है ब्लोटिंग हो जाता है, तो उस वजह से मैंने पहले लेना शुरू कर दिया खाने से, वरना रात में आई यूज़ टू गेट सो मच ब्लोटेड एंड दैट्स लाइक वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू डाइजेस्ट माई फूड, तो इस वजह से मैंने पहले लेना शुरू कर दिया। एंड थोड़ा सा मैं इसको अपने प्रोटीन पाउडर में ऐड करूँगी, प्रॉब्ली वन स्कूप। एंड गाइज, वन थिंग यू नीड टू मेक श्योर इज़ कि आप जो क्रिएटिन ले रहे हो कितना क्वान्टिटी कितना ग्राम्स ले रहे हो, सो यू नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल, क्योंकि जो क्रिएटिन होता है इट कुड बी हार्मफुल एज वेल, सो यू नीड टू मेक श्योर कि आपका क्रिएटिन का जो क्वान्टिटी है वो नॉर्मली ही होना चाहिए। एंड देन आई एम गोना जस्ट ऐड लाइक वाटर, सो आफ्टर एडिंग द वाटर आई एम जस्ट गोना शेक इट रियली नाइसली ताकि जो मेरा प्रोटीन है क्रिएटिन है वो अच्छे से मिक्सअप हो जाए। सो दिस इज डन, आई एम गोना क्विकली ड्रिंक दिस अप। ऑलराइट, सो इसको फटाफट से ख़त्म करते हैं क्योंकि फिर हम लोग के जिम का टाइम भी हो जाएगा, हम लोग नहीं आई मीन मेरे जिम का टाइम हो जाएगा, देन आई हैव टू गो, उससे पहले मुझे लंच भी करना है, सो आई एम जस्ट गोना क्विकली ड्रिंक दिस अप। Alright, you guys, so the plating is done and as you can see कितना कितना मैंने portion लिया है, so the rice, then दाल and then salad, then also मेरी मम्मी ने घर पर एक पिकल बनाया है जो कि है नींबू मिर्च का, which is homemade, ज़्यादा तेल नहीं है कुछ नहीं है, तो कभी कभी मैं वो भी खा लेती हूँ, तो I'm gonna take that as well. So this is the pickle जो घर पर बनाया हुआ है, तो इसमें से आई probably gonna take you know नींबू, because मिर्च मुझे इतनी अच्छी नहीं लगती, इसमें अदरक भी है, so probably I'll take the नींबू। As you guys can see, I've added the pickle as well and now quickly eat because बहुत late हो चुका है and then I have to hit the gym as well. So I don't know about others but I have this like very bad habit of watching something when I'm eating and I can't you know eat any food if I'm not watching anything. So मुझे कुछ ना कुछ लगाना होता है whether it's a movie or series or anything,
और उसके बिना मैं नहीं खा सकती खाना. सो आई एम जस्ट गोना यू नो पुट समथिंग ऑन माय लैपटॉप वेरी क्विकली. बाय द वे सॉरी फॉर द बैकग्राउंड नॉइस, माय मॉम्स वाचिंग टीवी इन द बैकग्राउंड, तो मे बी उसका आपको आवाज़ आ रहा हो. तो अभी मैं यहाँ पे आई एम जस्ट गोना स्टार्ट सम सीरीज और समथिंग, आई विल जस्ट प्ले दैट एंड ईट माय फूड. ऑलराइट, सो आई एम बैक फ्रॉम जिम. मैंने आप लोग को दिखाया कि मैंने अभी अपना डिनर भी फटाफट से बना लिया है. बाय द वे जैसे कि मैंने अभी मेंशन किया कि राजमा बॉईल करने थे, बट मेरी मॉम ने ऑलरेडी वो काली राजमा की दाल होती है वो बना दी है. तो मैंने मेजर करके जितना मैं खाती हूँ उतना यू नो इस बाउल में ले लिया है. आई एम सो हंग्री क्योंकि आज मेरा लेग डे था. सो वेन एवर इट्स लाइक लेग डे आई फील लाइक आई बर्न अ लॉट और मुझे बहुत जल्दी से भूख लग जाती है. तो डिनर प्रिप हो चुका है, आई एम सो हंग्री, सो आई एम गोना लाइक डायरेक्टली डाइव इन और खाना खाते हैं फटाफट से. Alright you guys, I think I'm gonna end this video right here. So this was मैंने आपको सुबह से दिखाया कि मैं क्या खाती हूँ, from my breakfast to lunch and dinner. And yes, I prepare my own lunch and own dinner and own breakfast. Other than that, you know, my food variety keeps on changing according to the season. Like जैसे आज मैंने grapes खाए, sometimes I add papaya fruit में, या फिर sometimes I start eat you know boiled carrots or something. So it totally depends according to the whatever is available in the fridge. Always make sure ki mere khane mein zyada protein intake ho. Calories bahut zyada nahi khati main. I have like a specific chart, main usko follow karti hu. Fiber ho, iron ho, protein ho. Yeah, so that's it. And then I make sure I drink lots and lots of water. So mere bed ke paas hi you know बॉटल पड़ी हुई है. आज मैं इतना थक गई थी लाइक आई सेड, इसीलिए मेरे को लगा आज तो रूम में बैठ के खाते हैं, बाहर बैठने की बिल्कुल हिम्मत नहीं हो रही थी. सो या आई होप दिस वीडियो हेल्प्स यू गाइस. मैंने बस आपको एक बेसिक सा वीडियो दिखाया जो मैं खाती हूँ, बट इफ़ यू वांट इन डेप्थ कि कितना मेजर करती हूँ क्या है, सो आई कैन प्रॉब्ली मेक अनदर वीडियो फॉर यू गाइस. सो डू लेट मी नो. आई होप कि जिसको क्वेश्चन था कि मैं क्या खाती हूँ क्या नहीं खाती हूँ, सो वट एवर आई हैड मैंने आपको बिल्कुल अनफिल्टर दिखाया. So thank you so much for watching this video. I really appreciate ki aap abhi tak is video ko dekh rahe hain. I will see you guys super soon ek naye video ke saath. Till then take care, stay safe and don't forget to subscribe to my channel. Bye guys.